बतावा न। पूरा गौवा कहता तो का कैला कि गोबरे के मिर्ची लाग गई। साला मिर्ची खेत हमार, बेची हम, और गोबरे के मिर्ची सारे कैसे लाग गए। एक तो गहकिया कहत ना तो मरचवा तीत नहीं खे, सब तितैया गोबरे ले लेता ना है। ये कोनो जादू तो जाना था का सारे के नहीं। देखो कोनो पूछत पड़ी के सर एक झरवाना है, कल नहीं सोखा के झरवाई तब जाके हमारे मर्चा ठीक हुई। यही तो सब चुंगरल जाता मर्चवा।